So the topic is mucolytics. Mucolytics are drugs used for cough, especially for productive cough. तो ड्रग्स फॉर कफ में एक कैटेगरी है म्यूकोकाइनेटिक्स या एक्सपेक्टोरेंट्स की, जिनमें म्यूकोकाइनेटिक्स या एक्सपेक्टोरेंट्स फर्दर डिवाइडेड होते हैं सीक्रेशन एनहांसर्स और म्यूकोलाइटिक्स में। तो ये जो म्यूकोलाइटिक्स है इनके एग्जाम्पल है ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। सो म्यूकोकाइनेटिक्स दो पार्ट में डिवाइडेड है, पहला सीक्रेशन एनहांसर्स, देन म्यूकोलाइटिक्स। म्यूकोलाइटिक्स के एग्जाम्पल ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। ये जो एम्ब्रोक्सोल है इट इज़ अ मेटाबोलाइट ऑफ ब्रोमहेक्सिन, इसलिए एम्ब्रोक्सोल का जो एक्शन है, यूज़ है और साइड इफ़ेक्ट है वो ब्रोमहेक्सिन के सिमिलर होता है। सो एग्जांपल ऑफ म्यूकोलाइटिक्स ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। Where are these mucolytics indicated? Number 1, tracheostomy, then asthmatic bronchitis, chronic bronchitis and cystic fibrosis. तो ये वहाँ पे यूज़ होते हैं जहाँ पे स्पूटम बहुत थिक होता है, जैसे कि सिस्टिक फाइब्रोसिस हो गया। इट इज़ यूज्ड इन chronic bronchitis, asthmatic bronchitis and tracheostomy. So the indication for mucolytics are tracheostomy, asthmatic bronchitis, chronic bronchitis and cystic fibrosis. Let's see the mechanism of action of bromhexine. So bromhexine एक म्यूकोकाइनेटिक है, इट इज़ अ म्यूकोलाइटिक। ये एक्ट कैसे करता है? जो म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स हैं उनको डीपॉलीमराइज करता है। ब्रोमहेक्सिन डीपॉलीमराइजेस द म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स। ओके, सो म्यूकोलाइटिक्स कैसे टाइप के स्पूटम को सीक्रीट करते हैं या स्टिमुलेट करते हैं? थिन कोपियस ब्रोंकियल स्पूटम। थिन मतलब उसका जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत थिन है, और कोपियस मीन्स इन लार्ज अमाउंट। तो म्यूकोलाइटिक्स जो है वो इंड्यूस करते हैं थिक कोपियस ब्रोंकियल सीक्रेशन, और ये लाइसोसोमल एंजाइम्स को लिबरेट करते हैं विच लीड्स टू डीपॉलीमराइजेशन ऑफ म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स। तो स्पूटम में जो टेनेशियस नेटवर्क होते हैं वो टूट जाते हैं। सो ब्रोमहेक्सिन के एक्शन के कारण नेटवर्क ऑफ टेनेशियस स्पूटम इज ब्रोकन। सो ब्रोमहेक्सिन म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स को डीपॉलीमराइज करता है एंड ऑल्सो लाइसोसोमल एंजाइम्स को लिबरेट करता है। इट इंड्यूसेस थिन कोपियस ब्रोंकियल सीक्रेशन, और इसका डोज क्या होता है? 1 to 5 ईयर्स में 4 मिलीग्राम BD, 5 to 10 ईयर्स में 4 मिलीग्राम TDS और अडल्ट्स में 8 मिलीग्राम TDS। सो डोज ऑफ ब्रोमहेक्सिन 1 to 5 ईयर्स में 4 ग्राम BD, 5 to 10 ईयर्स में 4 ग्राम TDS एंड इन अडल्ट्स 8 मिलीग्राम TDS। जो दूसरा ड्रग था एम्ब्रोक्सोल, एम्ब्रोक्सोल का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और यूसेस ब्रोमहेक्सिन के सिमिलर होता है। देन वी हैव एसिटाइल सिस्टीन। एसिटाइल सिस्टीन जो स्पूटम में प्रेजेंट म्यूकोप्रोटीन होते हैं उनके डाइसल्फाइड बॉन्ड को ओपन करता है। ठीक है, एसिटाइल कोलिन ओपन्स द डाइसल्फाइड बॉन्ड प्रेजेंट इन द म्यूकोप्रोटीन ऑफ द स्पूटम। तो स्पूटम में जो म्यूकोप्रोटीन प्रेजेंट होते हैं उनके डाइसल्फाइड बॉन्ड को खोलता है एसिटाइल सिस्टीन, और ये स्पूटम को लेस विस्केट बनाता है, उसके कंसिस्टेंसी को कम कर देता है, एंड इट ऑल्सो लिक्विफाइज विस्केट स्पूटम। कार्बोसिस्टीन का भी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यही था, जो विस्कोसिटी वाले स्पूटम थे उनको लिक्विफाई कर देता था। ठीक है, एसिटाइल कोलिन जो है वो डाइसल्फाइड बॉन्ड
को ओपन करता है और ऑल्सो स्पूटम को लेस विस्कस बनाता है. So this was about mucolytics.